बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, यहाँ पर मैं आज आपके सामने एक नई होम रेमेडी के साथ हाजिर हूँ। इस रेमेडी में हम बात करेंगे नज़ला और ज़ुकाम की, कि नज़ला और ज़ुकाम, कफ या फ्लू जो है उससे किस तरह से आप छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तो इसके लिए बड़ी आसान सी और थोड़ी अजीब सी रेसिपी है। जैसे आप देखें कि मार्केट में बहुत ज़्यादा ऑरेंज आए हुए हैं, माल्टा आए हुए हैं, तो आपने क्या करना है, खूब पके हुए माल्टे लेने हैं। ठीक है, माल्टे तकरीबन आपने दो से तीन माल्टे आप ले लें और उनका रस निकाल लें, यानी रस अपने पास महफूज कर लें। और तीन में से तकरीबन ग्लास के करीब करीब आपके पास रस जो है वो आ जाएगा। ये तीन खूब पके हुए आपके पास ऑरेंज जो माल्टे हैं उनमें से आपने एक ग्लास के करीब आपने रस लेना है। अब इसको क्या करना है कि हल्की आंच पर इसको किसी पैन में डालें और हल्की आंच पर इसको गर्म करें। जब आपको लगे कि ये खूब गर्म हो गया है, अब दूसरी चीज़ आपने क्या करना है, बनफशा के पत्ते लेने हैं। सिर्फ चार माशा बनफशा के पत्ते लेने हैं और इसको उसमें डालना है जो आपके खूब बॉइलिंग पॉइंट पे है ऑरेंज का रस। तो जब आपने बनफशा के पत्ते डालने, आग आपने नीचे से बंद कर देनी है। आग बंद करनी है, बनफशा के पत्ते डालने हैं और ढक्कन ऊपर से बंद कर देना, यानी बर्तन को ऊपर से कवर कर देना। तकरीबन 5 मिनट तक आप इसने इसको पड़ा रहने देना। 5 मिनट तक पड़ा रहने दें। फिर इसके बाद इसको जब आपको लगे कि 5 मिनट के बाद अमूमन ये ठंडा भी हो गया होगा, तो इसको छान के अलग रख लें। और दिन में आपने जब आपको प्यास लगे, जब आपको भूख लगे, तो आपने इस अमल को दोहराना है और कोशिश करना है कि खाना नहीं खाना, यानी जिस वक्त आपको प्यास लगे दिन में आपने 1 से 2 दफ़ा इसको पीना है। वैसे तो ये जो आपने एक गिलास बनाया, 4 माशिया बनफशा के पत्ते डाल रहे हैं, तो बिल्कुल थोड़ा सा आपके लिए बनेगा। तो आपको अगर नज़ला और ज़ुकाम आपका शदीद है, ज़्यादा सख्त लगा हुआ है, तो आप ये जहाँ पे आपने 1 गिलास ऑरेंज का रस लिया है और आपको 1 दफ़ा के इस्तेमाल से फ़र्क लगा है, तो आप इसकी मिकदार ज़्यादा बना सकते हैं। यानी इतना बना लें, जहाँ पे आपने डेली का 1 कप एक टाइम में पी रहे हैं, तो वहाँ पे यानी 1 गिलास का आपने बनाया, तो वहाँ पे 2 गिलास का भी आप ये बनाएं और एक दिन के लिए काफ़ी है। यानी 2 गिलास में तकरीबन 4 कप जो है वो आपका ये मिक्सचर सा तैयार हो जाएगा, लिक्विड सा तैयार हो जाएगा। और दिन में 4 टाइम अगर आप इसको पीते हैं तो इंशाल्लाह एक दिन के ही आपके पीने से आपका नज़ला ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो मेरी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अपने नज़ला ज़ुकाम को भगाएं और अपने आप को सेहतमंद बनाएं। मेरी इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।